अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल MalikHassan Vlogs। सो गाइस, आज हम आपके साथ बहुत ही मज़ेदार चिकन कढ़ाई की रेसिपी शेयर करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड, मैं आपके साथ आप इंग्रेडिएंट्स शेयर करता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मैं आप लोगों के साथ चिकन कढ़ाई के इंग्रेडिएंट्स शेयर कर रहा हूँ। 1 लार्ज साइज ऑनियन, 2 to 3 टमाटो पेस्ट, हाफ कप योगर्ट। ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स में सूखा धनिया, दलपर मिर्च, हल्दी, सुर्ख मिर्च पाउडर और नमक, गार्लिक एंड जिंजर पेस्ट, धनिया और सफ़ेद ज़ीरा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको चिकन कढ़ाई के इंग्रेडिएंट्स समझ आ गए होंगे। चलें चिकन कढ़ाई बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमने कढ़ाई में ऑयल एंड ऑनियन डाल दिए। अब हमने इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। सो फ्रेंड्स, ये देखें ऑनियन ब्राउन हो गए और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और चिकन को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम चिकन को ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, ये अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटो पेस्ट। तो फ्रेंड्स, ये हमने इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं। अब हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह और फिर हम अब देखते हैं इसे 5 to 10 मिनट लेटर। सो फ्रेंड्स, ये देखें चिकन कढ़ाई की फाइनल लुक। ये बहुत मज़े का लग रहा है। तो फ्रेंड्स, चले अब मैंगो शेक की तरफ चलते। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास 3 मैंगोज़ हैं। उसके बाद ये मैंगो आइसक्रीम, उसके बाद ये 3 कप मिल्क, ये 2 to 4 टीस्पून शुगर। तो ये हमारे पास आइस क्यूब्स हैं। चलिए अब हम बनाने के बाद आपके साथ शेयर करेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारा आइसक्रीम शेक रेडी है। तो आज का व्लॉग हम इधर ही एंड करते हैं। बहुत मज़े का बना है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ठीक है फ्रेंड्स, आज का व्लॉग यहाँ पे एंड करते हैं। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई।